इलेक्शन कमीशन ने बिहार में चुनावी तैयारियों का दिया ब्यौरा। ईवीएम पर उम्मीदवारों के कलर फोटो होंगे, हर बूथ पर होंगे अब 1200 वोटर। मंगलवार को आ सकती है तारीख। सीट शेयरिंग पर एनडीए में बैठकों का दौर। लल्लन सिंह के बाद जीतन राम मांझी से मिले धर्मेंद्र प्रधान। तावड़े और सम्राट चौधरी भी रहे मौजूद। कफ सिरप से मौत से हड़कंप। मध्य प्रदेश और राजस्थान में 14 बच्चों की मौत। छिंदवाड़ा में डॉक्टर गिरफ्तार। कंपनी पर भी एफआईआर। आज शाम हेल्थ सेक्रेटरी की है बैठक। दार्जिलिंग में बारिश और लैंडस्लाइड का कहर। 7 लोगों की मौत। लोहे का दूधिया पुल ढहने से सिलीगुड़ी और मिरिक का संपर्क भी टूटा। प्रधानमंत्री मोदी ने जताया दुख। संभल में मस्जिद कमेटी खुदी।